داروا شيء بره. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. بس میرے بھائیو، یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اللہ کی فکر کے لیے جو ہے اور اللہ کے ذکر کے لیے اللہ کے گھر میں ہمیں بلایا ہے. اور جو ہے اللہ کا بہت بڑا کرم ہے جو دنیا میں لوگ اس وقت پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں. ہم اللہ کی یاد کے لیے اور اللہ کے قرب کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے اس محفل میں بیٹھے ہوئے ہیں. اللہ کا عشق بڑا عجیب ہے. اللہ کی محبت جب انسان کے دل میں اتر جاتی ہے تو جو ہے اس کو جو ہے ہر چیز، بڑی سے بڑی پریشانی ہو یا بڑی سے بڑی تکلیف ہو، اس کو بہت آسان لگتا ہے. جب دل میں پریشانی ہوتی ہے تب یہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے، اللہ رب العالمین مجھے دیکھ رہا ہے. تو اس کی پریشانی اللہ تعالیٰ جو ہے دل میں اتنا سکون دے دیتے ہیں کہ اس کی پریشانی جو ہے اللہ تعالیٰ آسانی سے اس کو ختم کر دیتے ہیں. بڑی سے بڑی تکلیف ہو، اس کو توجہ بالکل اللہ کی طرف آتا ہے. اور اسی طریقے سے جو ہے آپ کو میں کچھ چیزیں سمجھانا چاہوں گا. اللہ تعالیٰ کرے میری بات دل میں اتر جائے، خدا کرے کہ میری بات دل میں اتر جائے اور میری بھی دل میں اللہ تعالیٰ اس بات کو اتار دے اور ہم صحیح راستے پہ چلنے والے بن جائیں. میں آپ کو سمجھانا چاہوں گا، بتانا چاہوں گا، عاشق رسول کس کو کہتے ہیں، عشق کس کو کہتے ہیں، رسول کا عشق ہے کیا. عاشق تو ہم بھی اپنے آپ کو کہتے ہیں، عاشق رسول تو ہم بھی اپنے آپ کو کہتے ہیں، لیکن صحیح عاشق رسول کون تھے؟ جب کسی کے عشق کا پتہ چلتا ہے نا، جب کسی عشق کا پتہ چلتا تو بولتا ہے یار کتنا بڑا عاشق ہے. ایک عاشق جو ہے کسی کے عشق میں پاگل ہو گیا، دوسرا عاشق خودکشی کر لیا تو بولتے کہ یار یہ تو اس سے بڑا عاشق نکلا. تو مقصد عاشق جو عشق جو ہے نا وہ کیا چیز ہے، اور اللہ کے نبی سے کس طرح صحابہ عشق کرتے تھے، اور سچے عاشق رسول وہی تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کسی صحابی کے سر پہ اگر ہاتھ گھما دیتے تھے تو صحابی زندگی بھر بال نہیں کٹاتے تھے. یہ ان کا عشق تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس گلی سے گزرتے تھے تو صحابی کو پتہ چل جاتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس گلی سے گزرے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم سے ایسے خوشبو آتی تھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرنے بیٹھتے تھے تو صحابی کھڑے ہوتے تھے، ان کا پانی زمین میں نہیں گرنے دیتے تھے. یہ نبی کا عشق تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب دنیا سے پردہ کر گئے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ جو ہے 3 دن تک کھانا نہیں کھایا. اب عائشہ نے کہا آپ کچھ کھا لو، تو انہوں نے کہا جب تک دیدار شربت نظر آئے گا تب تک میں نہیں کھاؤں گا. جب تک نبی کی زیارت نہیں ہوگا میں کیسے کھانا کھاؤں. یہ ان کا عشق تھا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ایک دفعہ میں کہیں باہر چلا گیا. میں عجیب ایک عاشق کا واقعہ بتاتا ہوں آپ کو. وہ نبی حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا کہ میں کسی کام سے باہر چلا گیا، محلے میں گھومتے ہوئے دیکھا ایک صحابی تھے، ابو فقیہ ایک صحابی تھے، غلام تھے کسی کے، اور ان کو 10-15 لوگ مل کے مار رہے تھے. 10-15 لوگ مل کے ان کو مار رہے تھے. اتنا لاتوں سے، جوتوں سے ان کو مار رہے تھے. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاس میں ان کے پاس گئے اور ان کو کہا بھائی کیوں مار رہے ہو؟
बोला है गुलाम हमारा है, ये गुलाम हमारा है, कलमा नबी का पढ़ता है, दिल हमारा है धड़कता नबी के लिए, और तपती धूप थी, रेगिस्तान था, और इनको इतना मारा इतना मारा। अबू बकर सिद्दीक ने कहा मुझे बर्दाश्त नहीं हुआ। फिर क्या हुआ कि दो तीन लोगों ने उनको जो है उनके ऊपर छलांगे मारी। जब उनके ऊपर छलांगे मारी तो उनके पसली की हड्डियां टूटने की आवाज़ आई, उनके पसली की हड्डी को टूटने की आवाज़ आई, तो अबू बकर सिद्दीक को बर्दाश्त नहीं हुआ। उन्होंने कहा भाई इसको अभी दे दे, मुझे बेच दे, कितने में बेचना है अभी बेच दे। मुंह मांगी कीमत दी अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने, और इतनी शिद्दत थी प्यास की उनकी ज़बान बाहर आ गई अबू फ़कीहा की। अल्लाहु अकबर कबीरा। बहरहाल अबू बकर सिद्दीक ने उनको ख़रीद लिया, ख़रीदने के बाद जो है उनको कहीं साइड में ले जाकर बिठाया और उनको पानी दिया कि अबू फ़कीहा तेरी तबीयत बहुत ख़राब है, मैंने देखा है कि प्यास के मारे तुम्हारी ज़बान बाहर निकल गई थी। तो उन्होंने बोला अबू बकर सिद्दीक को, मैं अबू बकर सिद्दीक मैं आपको कुछ नहीं दे सकता, मैं गरीब हूँ, यतीम हूँ, मिस्कीन हूँ, ना मेरा बाप है ना मेरा माँ है, मैं गरीब हूँ यतीम हूँ, ग़ुलाम था ग़ुलाम हूँ, मैं कुछ नहीं दे सकता आपको दुआ के अलावा। तो उन्होंने बोला तुम पानी तो पी लो। मतलब पानी मैं पी नहीं सकता। बोलो तुम इतने मार पड़ी है, इतना बुरा हाल हो गया तुम्हारा, हड्डियां टूट गई और प्यास से तुम्हारे जबान बाहर आ गई, तुम पानी क्यों नहीं पी रहे हो। बोलो जब तक दीदार इश्क नहीं होगा मैं पानी नहीं पीऊँगा, जब तक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सूरत मुबारक नहीं देखूँगा तब तक मैं पानी नहीं पीऊँगा। ये होते आशिक, नबी से इश्क था उनको, सच्चे आशिक। अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया कि तुम परेशान मत हो, मैं तुम्हें लेके जाऊँगा दरबार नबी पे लेके जाऊँगा, तुम पानी पी लो। नहीं बोला पानी मैं नहीं पीऊँगा बगैर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखे। क्या इश्क था क्या जुनून था उनका। आज हम थोड़ा सा कुछ करके गए थे, हम आशिक रसूल हैं, थोड़ी सी कोई चीज़ करके बोलते हम आशिक रसूल हैं, अपने ऊपर आशिक रसूल का लेबल लगा लेते हैं। क्या सहाबा के बराबर कोई इश्क कर सकता है, इसको आशिक रसूल कहते हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लेकर गए, अभी अल्लाह के नबी ने उनको देखा, बोला अबू फ़कीहा क्या बात है तूने पानी नहीं पिया। बोला या रसूल अल्लाह मैं आपके हाथ से पानी पीना चाहता हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सीने से लगा लिया और बोला या रसूल अल्लाह मैं आपके हाथ से पानी पीना चाहता हूँ, मैं आपके हाथ से यहाँ पानी पीऊँगा तो रोज़े कौसर का मज़ा आएगा। वहाँ भी नबी पानी पिलाएंगे ना हौज़े कौसर में। बोला उसका मज़ा मुझे यहाँ मिल जाएगा। क्या आशिक थे। अल्लाह के नबी ने पानी का प्याला लिया उनको पिलाने के लिए, तो जब पानी का प्याला उनको पिलाने के लिए करीब किया तो अबू फ़कीहा ने हाथ आगे बढ़ाया, बोले नहीं अब तो वही बात होगी कि होंठ तेरे होंगे हाथ मेरा होगा। अल्लाह अकबर कबीरा। क्या इश्क था उनका, क्या मोहब्बत थी अल्लाह के नबी से। अल्लाह के इश्क में, अल्लाह के नबी के इश्क में सब कुछ कुर्बान कर देने वाले। अल्लाह अकबर कबीरा। अल्लाह के नबी ने ऐलान किया, जिहाद का वक्त था,
کچھ چیزیں چاہیے تھیں، کوئی امداد چاہیے تھا، تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جتنی بھی ان کے پاس چیزیں تھیں، پیسے تھے، سب آدھا لے کر آئے، آدھا رکھ دیا۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ پورا لے کر آ گئے۔ اللہ کے نبی نے کہا ابوبکر کچھ بچایا، بولا اللہ اور اللہ کے رسول کا نام ہے۔ یہ عشق تھا ان کا اللہ کے رسول سے، یہ محبت تھی۔ اللہ کے نبی نے ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، 400 صحابی تھے، مفہوم ہے، 400 صحابی بیٹھے ہوئے تھے، اور جو ہے مکے کے برا حال تھا، مسلمانوں کو کچھ بھی نہیں دیا جا رہا تھا، کافر مکھن کھاتے تھے، انڈا کھاتے تھے، دنیا کے ہر چیز کھاتے تھے، مسلمان کچھ نہیں کھاتے تھے، ان کا یہ حال تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بوڑھا کافر آیا، کافر تھا، ضعیف تھا، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، بولا میں مسافر ہوں، مجبور ہوں، پریشان ہوں، لیکن آپ کے دین کا نہیں ہوں، آپ کے دین کے خلاف ہوں، میں مسافر ہوں، میرے پاس سواری نہیں ہے، مجھے مدد چاہیے، بھائی ہمارا کوئی دشمن ہو جو ہمارے مذہب کا نہیں ہو، ہمارا دشمن ہو تو آ کے مدد مانگے، کوئی مدد کرے گا؟ تو بولے بھائی جا بھائی کام کر، تمہارا ہمارا راستہ ہی نہیں ہے، کیا واسطہ ہے بھائی؟ لیکن اللہ کے نبی نے اعلان کیا، کوئی ہے جو مجھے سواری دے، کل قیامت میں اس کو بہترین سواری دوں گا میں۔ ایک صحابی کھڑے ہوئے، انہوں نے اپنا اونٹ دے دیا، یہ بہت تھا نا حضرت، کسی نے سواری مانگی، موٹر سائیکل مانگی، دے دی، گاڑی دے دی، بہت تھا۔ پھر بولا میرے پاس کپڑے بھی نہیں ہیں، مجھے کپڑے چاہیے۔ اللہ کے رسول نے اعلان کیا، کوئی ہے کہ مجھے اس وقت کپڑا دے، میں جنت میں اس کو بہترین پوشاک پہنانے کا وعدہ کرتا ہوں۔ حضرت علی کھڑے ہوئے، انہوں نے کپڑا دے دیا۔ پھر دوبارہ، یہ بہت ہے، سواری بھی مل گئی، کپڑا بھی مل گیا، اب اللہ اللہ خیر صلی اللہ۔ پھر بولا کہ میں بھوکا ہوں، مجھے کھانا کھلاؤ۔ ہمارا جیسا بندہ اس کو پکڑ کے مارتا، اس کو لہٰذا تجھے میں سب کچھ کھلاتا ہوں، تو نے حد کر دی ہے بھائی، کپڑے دے دو، سواری دے دو، بولا کھانا بھی دے دو۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ کوئی اس کو ہے کھانا کھلانے والا، میں کل قیامت کو بہترین کھانا کھلاؤں گا۔ 400 صحابی خاموش، 400 صحابی خاموش تھے، کسی نے آواز نہیں نکالی، کیونکہ سب صحابی 8 دن کے بھوکے تھے۔ خود تھے، کسی نے آواز نہیں نکالی۔ سلمان فارسی نے جو ہے ان کا ہاتھ پکڑا، بولا چل ایک جگہ تجھے لے جاتا ہوں، وہاں تجھے کھانا ضرور ملے گا۔ تو وہ لے کر گئے اہل بیت کے گھر، حضرت فاطمہ تو زہرا کے گھر، انہوں نے آواز دی کہ ایک مہمان ہے، بھوکا ہے، اس کو کھانا کھلانا ہے۔ تو بھائی حضرت علی بھی تو اسی محفل میں تھے نا، وہ بھی تو بھوکے تھے،
खाना तो उनके घर में भी नहीं था। तो बीवी फातिमा ने आवाज़ दिया कि मेरे घर में खाना नहीं है, चार दिन से मेरे बच्चों ने खाना नहीं खाया और कमज़ोरी की वजह से उनके चेहरा बिगड़ गया है। फिर भी उन्होंने कहा कि एक काम करो, इसको ऐसे नहीं जाने दो, ये मेरा दुपट्टा ले जाओ, ये मेरा दुपट्टा ले जाओ और फला यहूदी उसके पास जाके बोलो ये बीबी फातिमा का दुपट्टा इसके बदले गल्ला दे दें। मेहमान से याद आया, एक बुज़ुर्ग थे, वो एक मस्जिद में गए, कोई एक मस्जिद थी पुरानी, वहाँ गए, मस्जिद को साफ़ सफाई की, वहाँ पे नमाज़ पढ़ी, नमाज़ पढ़ाया तो एक शख्स आया, बोला हज़रत आप जो है मुसाफिर हैं? बोला हाँ जी मुसाफिर हूँ। बोला आज रात यहीं रुकेंगे? बोला हाँ आज रात यहीं रुकूँगा। तो बोला हज़रत खाना मेरे घर से आएगा, खाना मैं लेकर आऊँगा। तो वो तीन रोटी लेकर आया, मौलाना साहब ने तीन रोटी खाए और सो गए। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीन दफ़ा ज़्यारत हुई मौलाना साहब को। मौलाना साहब ने बोला यार यहाँ तो कुछ करामत है, कुछ करिश्मा है, अल्लाह की रहमत है, और ऐसी जगह को छोड़ के कौन जाएगा जब तीन दफ़ा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़्यारत हो। वो दूसरे दिन रुक गए, दूसरे दिन रुक गए। फिर बोला हज़रत आज भी आप रुके हुए? बोला हाँ आज भी मैं रुका हुआ हूँ। तो फिर वो दो रोटी लेकर आया, बोला खाना मेरी तरफ से। फिर उसको दो दफ़ा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़्यारत हुई, वो समझ गए ये चक्कर कुछ और है, ये जगह की तासीर नहीं है, इसकी तीन रोटी खाई, तीन दफ़ा ज़्यारत हुई, दो रोटी खाई, दो दफ़ा ज़्यारत हुई, ये इसकी रोटी का कोई कमाल है। तो जो है फिर दोबारा रुक गए। फिर तीसरे दिन आया, बोला हजरत आज रुके हुए? फिर दोबारा रुके हुए? उन्होंने कहा रुके हुए। वो एक रोटी लेकर आया, बोला हजरत ये रोटी ले, आइंदा नहीं रुकेगा, अब चले जाएं। बोले क्या बात है? बोला बात यह है कि पहले तीन रोटी में लेकर आया तो मैं जो है अपनी बीवी को बोला भाई मेहमान आए अल्लाह वाले हैं, मैं अपने हिस्से की रोटी उनको दे देता हूँ। इतना मजदूरी मैंने की, इतना आटा मिला कि तीन ही रोटी बना। ये अल्लाह से मोहब्बत करने वाले थे, अल्लाह वालों से मोहब्बत करने वाले थे, अल्लाह के बंदों से मोहब्बत करने वाले थे, अल्लाह के रसूल के मोहब्बत करने वाले थे। तो इतना बना रोटी आटा कि तीन रोटी बने। तो मैंने अपनी बीवी को बोला कि मैं अपने हिस्से की रोटी दे देता हूँ, तुम लोग रोटी खा लो। तो बीवी ने बोला कि नहीं भाई, आप जन्नत में जाओगे, मैं जन्नत में नहीं जाऊँ, मेरी रोटी भी दे दो। मैं दो रोटी लेकर आने लगा तो पीछे से मेरे बेटे ने आवाज़ दी, वाह भाई वाह, माँ बाप जन्नत में जा, मैं कह रहा हूँगा मेरी रोटी भी दे दो। तो इस तरह हमने तीन रोटी दी। दूसरे दिन बच्चे की हालत ख़राब थी तो मैंने अपनी और मेरी बीवी की रोटी दे दी। तीसरे दिन मेरी बीवी की बहुत हालत ख़राब थी, उनको मैंने रोटी खिला दी और अपनी रोटी में एक आपके पास लेकर, अब मेरे में हिम्मत नहीं है कहीं मैं डगमगा ना जाऊं। तो बोला बात ये नहीं है, बात ये कि तेरी हलाल की कमाई में इतनी बरकत है, तीन दिन तीन दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़्यारत हुई, दो दफ़ा दो दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़्यारत हुई, एक दफ़ा एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़्यारत हुई। ये कुर्बानी देने वाले थे, ये मोहब्बत करने वाले थे। हमें कहाँ जगह मिलेगा, थोड़ा सा अमल करके मुफ्ती बन जाते हैं, थोड़ा सी इबादत करके हम दूसरों को हकीर समझने लगते हैं, थोड़ा सा अल्लाह अल्लाह करके हम अपने को क्या समझते हैं कि सब गुनहगार है, मैं ही अल्लाह वाला हूँ, मैं ही सब कुछ हूँ। एक तो मैं ख़त्म नहीं होते हमारे अंदर से, पता नहीं क्या बात है। तो मकसद ये है, हज़रत फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने दुपट्टा दे दिया, वो दुपट्टा लेकर गया और जो है यहूदी रोने लगा,
रोते रोते गल्ला भर रहा था, सलमान फारसी ने बोला क्यों रोता है, बोला बात यह कि तौरात में लिखा हुआ था कि फला फला टाइम ऐसा ऐसा वक्त आएगा कि नबी की बेटी जो है दुपट्टा देगी उस यहूदी को और यहूदी से गल्ला मांगेगी, वो यहूदी मुझे ही होना था। तो उसने गल्ला दिया, साथ साथ सलमान फारसी के चल पड़ा। जब बीबी फातिमा तो जहरा के घर पहुंचा तो उन्होंने दुपट्टा भी वापस कर दिया और जब मेहमान को लेकर गए बोला बस तुम मुझे कलमा पढ़ाओ, लेकर जा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, मुझे यकीन हो गया ये सच्चा नबी है। अगर मैं मर गया इस हाल में तो अल्लाह को क्या मुंह दिखाऊंगा। ये इस तरह जिंदगी तब्दील हुई। एक दफा जंग में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन जिन्होंने अल्लाह के नबी के मोहब्बत, उनका अंदाज, उनका इखलाक देखें, जिसने जंग में दुश्मन है हमारे कई सहाबी को शहीद किया, उनको पकड़ के लेकर आया, कैदी थे। अल्लाह के नबी ने बोला ये मेरे मेहमान हैं, कैदी को बोला कि ये मेरे मेहमान हैं। एक सहाबी लेकर गए, एक सहाबी ले गए कैदी को, कैसे लोग थे ना, वो अजीम लोग थे, वो लेकर गए उनको, तो उनको खाना खिलाया और घर में इतना ही खाना था सहाबी के पास जो उसका उस दुश्मन को खिला दे। दुश्मन को बिठा के खाना खिला रहे हैं, अल्लाह अकबर कबीरा, और खुद उन्होंने पत्ते चबा लिए। दूसरे दिन भी खाना कम था, उनको खाना खिलाया और उन्होंने पत्ते चबा लिए। तीसरे दिन का वक्त आया, उसको खाना खिलाया, बोला खाना मैं नहीं खाऊंगा। बोला क्यों, बोला पहले कलमा पढ़ूंगा फिर खाना खाऊंगा। बोला कैसे लोग हो तुम, दुश्मन के साथ इतना इकराम, क्या इश्क था उनके नबी से, क्या मोहब्बत थी नबी से। आज हम अपने आप को ढूंढें तो हम क्या कर रहे हैं और किधर खड़े हैं। एक सहाबी थे, मफहूम है ये, उनका नाम अबू जुंदुल्ला कहते थे उनको। उन्होंने कलमा पढ़ा, चलते फिरते लोग मारते थे, बच्चा भी मारे, बड़े भी मारे, मक्के की गलियों में उनको थप्पड़े मारते थे। वो मार खाते थे, बल्कि उनको घसीटते हुए लेके जाते थे कहीं कहीं मील, पैर से बांध के घसीटते हुए लेके जाते थे, सिर्फ कलमा पढ़ा था उन्होंने। एक दफा उसने कहा कि मैं किसी भी तरीके से मदीने चला जाऊं, किसी भी तरीके से मदीने चला जाऊंगा, अपने लोगों के साथ रहूंगा, नमाज पढ़ूंगा खुलेआम, कोई मुझे परेशानी नहीं होगी। और इतने में जो है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के की तरफ निकले हज करने के लिए। सुलह हुदैबिया की बात है, क्या हुआ, सुलह हुदैबिया की बात है। तो जो है वो सहाबी जो है जैसे तैसे करके बैठ जाओ, कुछ नहीं होता, बड़े बैठ जाओ, अल्लाह बादशाह, कुछ नहीं होता, समझ रहे हैं। तो जो है वो जैसे तैसे करके बड़ी मुश्किल से पहुंचे, तो इतने में सहाबियों में से एक सहाबी आए थे जो उनके चचा थे, पहले जुंदुल्ला के थे, उनके अबू के चचा थे, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआहिदा तय किया था। तो उन्होंने कहा हज करने हम आपको देंगे, लेकिन यहाँ का ग़ुलाम जो है, कोई भी ग़ुलाम अगर आपके पास आए तो उसको वापस करेंगे, इस तरह का मुआहिदा हुआ। इतने में वो पहुँच गए, अल्लाह के नबी ने बोला, मफहूम है कि भाई इसको तो छोड़ दो। बोला नहीं, आपने तो ज़बान दे दी, पैगंबर अपने ज़बान से कैसे फिर सकता है, आपने तो मुआहिदा कर लिया।
अब बात समझना थोड़ी सी मेरी, मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ। उन्होंने कहा कि आपने तो मुआहिदा कर लिया और ये तो हो नहीं सकता। बोले एक कैदी को दे दो, एक कैदी को दे दो, इसको दे दो। बोला नहीं, और उसने नबी के सामने खड़े होकर उसको थप्पड़ मारा। बाद में वही मुसलमान हो गए, इनके चचा थे। नबी के सामने उन्होंने थप्पड़ मारा और जो है घसीटते हुए लेकर गए। भाई हमारे जैसा इंसान होता ना तो बोलता क्या फ़ायदा, हमने आपके लिए कलमा पढ़ा है जी, आप कैसे हैं, आपके सामने मार रहे हैं, आप कुछ नहीं कर रहे हैं, मुझे नीचे ही ऐसा मज़हब कुछ नहीं। उसको पता था कि मुझे ले जाके कीमा कर देंगे, मेरी बोटियाँ बोटियाँ कर देंगे। उन्होंने बोला या रसूल अल्लाह आप तो राजी हैं ना मुझसे, आप तो मुझसे राजी हैं ना, आप मुझसे नाराज मत होना। क्या इनका इश्क था, क्या मोहब्बत थी नबी के लिए। एक औरत सहाबिया थी, उनको जो है अबू जहल शहीद करने के लिए लेकर गया। एक हाथ पर रस्सी यहाँ बांधा था, एक हाथ पर रस्सी यहाँ बांधा, पैरों पर रस्सी बांधा, एक ऊँट को इधर भगाया, एक ऊँट को वहाँ भगाया। बोला बाज आ जा, छोड़ दे ये कलमा। उन्होंने ये कहा कि जाओ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाके पैगाम दो कि बस मैं जो शहीद करने वाला, मैं एक दफ़ा आपकी ज़्यारत करना चाहती हूँ और मैं शहीद हूँ, आप मुझे देखें। वो कप कपाने लगे, ज़ईब थी। अबू जहल ने बोला डर गई ना, खौफ आ रहा है, छोड़ दे अभी भी मान जा। बोला मेरे उम्र की वजह थी, 70 साल की औरत। बोले मेरे उम्र ने मुझे परेशान किया है, मैं उससे डर रही हूँ, मौत के खौफ से नहीं डर रही हूँ। जल्दी कर, देर नहीं कर, जन्नत के दरवाजे मेरे लिए खुले हुए हैं। उनको दो टुकड़े कर दिए। ये इश्क था रसूल से, ये रसूल से इश्क था इनका। हजरत बिलाल को धूप में लपेटते थे, धूप में घसीटते थे और पत्थर सीने पर रख देते थे, लेकिन मुंह से कलमा जारी रहता था। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क था। तो मकसद ये है कि हजरत कहते हैं एक सहाबा के बराबर जो है हज़ारों कुतुब अब्दाल हो, हज़ारों वली अल्लाह हो, हज़ारों बुजुर्ग हो, उनकी जूती की राख के बराबर नहीं है जो उनके नबी का इश्क और मोहब्बत था, जो नबी के लिए उनका प्यार था दिल में। तो हजरत कोशिश ये करें कि इतना बड़ा मज़हब अल्लाह ने हमको दिया है, इतनी कुर्बानियों के बाद उसकी जो है हम तआज़ीम करें। अल्लाह के नबी सच्चा इश्क करने वाला हमें बना दें, और आशिक और इश्क क्या होता है हम समझें इन चीज़ों को। छोटी छोटी चीज़ों में खुश ना हो या करें, ज़्यादा करें। शैतान बोलता है बस बहुत हो गया, ये कर लिया बहुत हो गया यार, अब तो बस जन्नत में तो चला जाएगा। तो हज़रत जन्नत इतना आसान होता तो बस हो गया था काम। तो बस हर वक्त जो है ना शैतान के वसवसों से बचें, समझें कि बस जो है ना हम कुछ भी नहीं किया हमने, बस और मस्जिद करना है, और अपने आप को छोटा समझें। जो अपने आप को छोटा समझेगा अल्लाह उसको बुलंद करेंगे, ठीक है ना। इंशाल्लाह इशा के नमाज़ के बाद जिक्र का अमल होगा, और इंशाल्लाह फिर इसके बाद बाकी तरतीब होगी। दुआ कर लें, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनत व फिल आखिरत हसनत व क़िना अज़ाबन्नार व क़िना अज़ाबुल क़ब्र व क़िना अज़ाबुल हश्र व क़िना अज़ाबुल यौम। فساحل يا إلهي كل صوم بحرم سيد الأبرار الساحل إلهي قلبي محجوب ونفسي معيوب وأقلي مغلوب وحوائي غالب وطاعتي قليل وماسيتي كثير فكيف حيلتي يا ستار لعيوبي أغفر ذنوبي كلها يا ستار يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين آمين.